टू द इलेक्ट्रोस्टैटिक लेक्चर ऑफ एमसीक्यू। तो फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। टू पॉइंट चार्जेस 4 माइक्रोकूलम प्लस एंड 2 माइक्रोकूलम रिपेल ईच अदर विद अ फोर्स ऑफ 8 न्यूटन। इसके ऊपर फोर्स 8 न्यूटन है और इसके ऊपर फोर्स 8 न्यूटन है। नाउ -4 इज एडेड टू बोथ द चार्जेस। इसको -4 ऐड किया, इसको -4 ऐड किया, सो दिस विल बिकम 0 माइक्रोकूलम एंड दिस विल बिकम -2 माइक्रोकूलम। So how much will be the force? Because this is zero, this becomes uncharged. The force is equal to K, which is 1 upon 4 pi epsilon r square. Q1 becomes zero, force becomes zero. So first ka answer hai zero. A. Let us look at second. Force between two charges. All these questions are based on Coulomb's law. Force between two charges separated by a certain distance in air is F. Force between two charges, Q1 and Q2. Separated by distance r between them in air the force is F. ये typical MCQ है जहाँ पे values नहीं होते। If each charge is then doubled and the distance between them is also doubled, the force will become. Now each charge is doubled, new force क्या होगा? ये तो वैसे ही रहेगा क्योंकि air है। Each charge is doubled मतलब Q1 becomes 2Q1, Q2 becomes 2Q2 and the distance between them is also doubled. So R becomes 2R. So this becomes 1 upon 4 pi epsilon 0, 4Q1 Q2 upon 4R square. You can see F dash is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0, Q1 Q2 upon R square. F dash is equal to F. A option. Question number 3. If a charge Q is placed at the center of line joining two equal charges capital Q, the system will be in equilibrium. What do I mean by system is in equilibrium? System is in equilibrium matlab net force on each object, in this case charge, should be equal to zero. Net force on each object, on each charge in this scenario is zero. Now there are two charges Q and Q separated by distance, certain distance. Small q is placed at the center. So small q center mein hai. Ab beech ka distance nahi diya, ye center mein hai. To isko main d assume karta aur isko bhi main d assume karta. For my convenience, because this is on center, so this will be D, this will be D. So this is A, C, B. Now, this for the system to be in equilibrium, each charge should experience force 0. Iske upar kitna force chahiye? Shunya. Iske upar kitna chahiye? Iske upar kitna chahiye? Shunya. Ab Q ki baat karte hain. Sabko consider karne ki zarurat nahi, Q ki baat karte hain. Q ke upar B ka force is taraf hai. This is FB. तो C का फोर्स किस तरफ चाहिए? इस तरफ, और ये दोनों इक्वल चाहिए क्योंकि ये इसको रिपेल करेगा, इसने इसको अट्रैक्ट करना चाहिए, तभी नेट फोर्स क्या हो जाएगा Q के ऊपर जीरो। देयरफॉर फर्स्ट कंक्लूजन इज दैट Q शुड बी नेगेटिव। अब दूसरा देखते हैं, इसके ऊपर A का फोर्स इस तरफ है तो इसका फोर्स इस तरफ चाहिए, तभी ये जीरो आएगा। सी के ऊपर इसका फोर्स अट्रैक्टिव होगा क्योंकि क्यू अट्रैक्ट करेगा, और सी के ऊपर इसका फोर्स अट्रैक्टिव होगा, तो सारे फोर्सेस ऑपोजिट में हो जाते हैं अगर क्यू नेगेटिव है। तो क्यू नेगेटिव चाहिए, ये सही है। अब उसका वैल्यू कितना चाहिए? तो एक केस कंसिडर करो, यू कैन कंसिडर केस ऑफ ए, सी और बी। व्हाट डू आई मीन बाय केस? इसके ऊपर का नेट फोर्स जीरो चाहिए, वो कंसिडर। So let the net force on A be 0. इससे क्या निकालने वाला हूं मैं? Value of Q. That means magnitude of FB and magnitude of FC should be equal. अगर ये दोनों forces equal है तो net force 0 आ जाएगा।
ये ज्यादा है तो इस तरफ जाएगा, ये एफ बी ज्यादा है तो इस तरफ जाएगा, दोनों इक्वल है तो नेट फोर्स जीरो आएगा। अब एफ बी इसका फोर्स है क्यू का ऑन ए, हाउ मच इज दैट, 1/4πε0 q1 q2 अपॉन 2d2। इसका फोर्स इसके ऊपर निकालते वक्त इसको नहीं सोचना है, तो आई एम गोइंग टू फाइंड आउट एफ बी दैट इज द फोर्स ऑन ए ड्यू टू बी इस तरफ। तो के q1 q2 अपॉन डिस्टेंस कितना है 2d2, दिस इज इक्वल टू एफ सी इसका फोर्स। तो यही Q है, ये C है, ये D है, ये Q है, तो फोर्स कितना आएगा 1/4πε0 Q1 Q2 अपॉन d2। शुरू हो जाते हैं, ये कैंसिल, सो Q अपॉन 4d2 इज इक्वल टू Q बाय d2, तो d2 कैंसिल, नेगेटिव चाहिए, तो आंसर इज -q/4 ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ जाते हैं हम लोग। Three charges plus 4q, q and q are placed in a straight line of length L. At a point of 0, L by 2 and L. At a point, ये अगर ये 4q को 0 पे रखा, तो L by 2 पे q को रखेंगे, और L पे, ये total distance L पे q को रखेंगे. Then what should be q in order to make net force on q to be zero? What should be the value of q to have net force on small q to be zero? अब ये q known नहीं है, ये दोनों positive है और ये unknown है, तो ये इसको repel करेगा, इसका नाम देते हैं O, इसको नाम देते हैं ये O, A नाम देते हैं, C नाम देते हैं, B नाम देते हैं, F A is the force of 4q on q which is in this direction, जाहिर सी बात है F C should be in this direction, therefore q should be negative. Now what should be the value of q? Very simple. Can I say FA is equal to FC? वही question है, repeat हो रहा है. FA, इसका force इसके ऊपर. A का force q के ऊपर. Can I say 1/4πε0 q1 q2 upon L square. FC, इसका force इसके ऊपर. Q1, Q2 upon ये L by 2, तो ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया. So Q should be equal to Q or rather Q should be equal to minus Q. This is the answer. और फोर्थ ये आ गया है, फोर्थ क्वेश्चन हो गया। अभी फिफ्थ क्वेश्चन, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ एन इंसुलेटर कैन बी, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ इंसुलेटर इज ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो, पॉजिटिव होता है, एंड जनरली इट इज ग्रेटर देन वन आल्सो, ग्रेटर देन वन एंड पॉजिटिव, तो माइनस वन तो हो नहीं सकता, जीरो नहीं होता है, जीरो डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट मेटल का होता है, 0.5 नहीं हो सकता, इट हैज टू बी इक्वल टू 5, सो डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट कैन बी इक्वल टू 5, नॉट एनीथिंग एल्स। सिक्स्थ की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अब सिक्स्थ में, अ पॉलिथीन पीस इज रब्ड ऑन वुल, इट इज फाउंड दैट टू हैव अ नेगेटिव चार्ज ऑफ
4 into 10 raised to minus 7. Number of electrons transferred from wool to polythene. अब wool है, polythene, polythene मतलब दोनों भी ऐसे, दोनों एक दूसरे के ऊपर रब हो गया, तो wool से polythene में, wool से polythene में कुछ electrons गए, let the number of electrons gone is n. Then charge on polythene is equal to n into e minus. Charge on polythene is equal to n into e minus. ये negative charge आएगा. Charge is equal to number of electrons gained into e. तो charge कितना है? Minus 4 into 10 raised to minus 7. इतना charge उसने उसके ऊपर पाया गया है. Negative. Minus n, which is number of electrons transferred into 1.6 into 10 raised to minus 19. So n is equal to 4 upon 1.6 into 10 raised to minus 7 upon 10 raised to minus 90. 4 upon 16, okay, into 10, multiply dono ko 10 se multiply kar do. To kya ho jayega ye? Isko 10 se multiply kar ya 16 ho jayega, isko 10 se multiply kiya 40 ho jayega, ye upar jaake plus ho jayega. So this will be 10 raised to minus 40 upon 60, ये क्या हो जाएगा? 10 raised to 12 हो जाएगा ये. 4 4s are 4 10s are, तो ये आ जाएगा, दो बार आधा करो तो 2.5 into 10 raised to minus 12 electrons are gained. ऐसा कोई option है क्या? बिल्कुल है, B option है. 7, when a piece of polythene is rubbed on wool, the charge of minus 2, वही question है, बस थोड़ा सा फेरफार है numbers का. सेवेंथ क्वेश्चन बस अभी क्या है, इस बार चार्ज कितना दिया है? माइनस टू इंटू टेन रेस टू माइनस सेवन. पूछा क्या गया है? हाउ मच मास इज ट्रांसफर्ड टू द पॉलिथिन, व्हाट इज द चार्ज ऑन पॉलिथिन, ये इतना है. अब पॉलिथिन के ऊपर इतना चार्ज है, चार्ज इज इक्वल टू नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर्ड इंटू ई माइनस, क्योंकि गेन किया है पॉलिथिन, तो नेगेटिव चार्ज होगा. तो ये होगा माइनस एन इंटू 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 19. ये इस बार 2 इंटू 10 रेस टू माइनस 7 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा. अब 4 10 डिवाइड, ये 40 डिवाइडेड बाय 16 इज 2.5, 20 डिवाइडेड बाय 16 1.25 आ जाएगा. तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर्ड इज 1.25 इंटू 10 रेस टू 12. लेकिन ये नहीं पूछा कितने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए, कितना मास ट्रांसफर हुआ है. वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. एक इलेक्ट्रॉन जाने पर इतना मास मिलता है, दिस इज मास ऑफ इलेक्ट्रॉन. कितना है वो? 9.11 into 10 raised to minus 31 is the mass of electron. एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होने पर इतना मास मिलता है. तो इतने इलेक्ट्रॉन, वी कैन जस्ट राइट इट डाउन लाइक दिस, यू नो, इतने इलेक्ट्रॉन जाने पर कितना किलो मास मिलेगा. सो कैन आई से कितना है ये? 9.11 into 10 raised to minus 31 into 1.25 into 10 raised to 12. तो इसका थोड़ा सा आंसर अजीबोगरीब आने वाला है, कैलकुलेट करना पड़ेगा. एक्चुअली उन्होंने देना चाहिए था ये, दिस इज 11.38 into 10 raised to कितना आएगा ये? 11.38 ऑप्शन है क्या? 90 kg is transferred. Itna mass transferred of very minuscule actually. We'll go towards question number 7. 7 ho gaya abhi, sorry. Question number 7 has been done. Sorry, 8 has been done. This is 8. 8 bhi wahi hai. 9 ki taraf badhte hain hum log. 9th question dekhte hain hum log. सेवेंथ और एट सेम है, नाइन की तरफ बढ़ते हैं. क्या पूछा गया है? देर आर टू चार्जेस, वन माइक्रोकूलम एंड फाइव माइक्रोकूलम, द रेशियो ऑफ फोर्सेस एक्टिंग ऑन देम विल बी. अब ये बहुत सही सवाल है, वन माइक्रोकूलम और फाइव माइक्रोकूलम, इसके ऊपर अगर फोर्स एफ है तो इसके ऊपर फोर्स कितना होगा? एफ ही होगा. दे एग्जर्ट इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स ऑन ईच अदर. वन माइक्रोकूलम कितना फोर्स लगाएगा? एफ. फाइव माइक्रोकूलम इसके ऊपर फोर्स कितना लगाएगा? एफ. कितना है वो? 1 upon 4 pi epsilon 0 q1 q2 upon r square. This is the force and this will be both on 1 and 2.
इसके ऊपर का फोर्स और इसके ऊपर का फोर्स सेम है, तो रेशियो 1:1 आएगा. लास्ट क्वेश्चन, लेट अस सी. टू पॉइंट चार्जेस इन एयर एट अ डिस्टेंस 20 सेंटीमीटर फ्रॉम ईच अदर इंटरैक्ट विद सर्टन फोर्स. एट व्हाट डिस्टेंस फ्रॉम ईच अदर दीज चार्जेस बी प्लेस्ड इन ऑयल ऑफ रिलेटिव परमिटिविटी 5 विल ऑब्टेन द सेम फोर्स ऑफ इंटरैक्शन. अगर दो चार्जेस अगर 20 सेंटीमीटर पे रखता हूं, दिया नहीं है, दो चार्जेस अगर मैं 20 सेंटीमीटर पे रखता हूं तो फोर्स कितना है उनके बीच में, F है. तो F is equal to 1/4πε0 q1 upon 0.2 का स्क्वायर. आंसर्स मीटर में, हाँ ठीक है, इसको मीटर में लिखो. अगर मैं इसको ऑयल में डाल देता हूं तो क्या हो जाएगा, फोर्स बदल जाएगा, फोर्स विल रिड्यूस k टाइम्स. तो कितने डिस्टेंस पे मैं डालने से, लेट देम बी प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस r डैश सो दैट द फोर्स रिमेंस सेम. फोर्स कितना रहना चाहिए, f. सो व्हाट इज द फोर्स इन द मीडियम, 1/4πε0 q1 अपॉन r डैश का स्क्वायर. लेकिन ये फोर्स कितना चाहिए, F, जितना पहले था उतना ही वापस चाहिए. ताकि अगर आपका फोर्स कम हो रहा है तो आप उनको पास में लेके आओ और फोर्स को बढ़ाओ, ताकि पहले 10 हो तो बाद में भी 10 होना चाहिए. पहले कितना फोर्स होगा, सपोज 10, 1/4πε0 q1 अपॉन 0.2 का स्क्वायर. अब मीडियम में बदल देंगे तो फोर्स बदल गया, तो फोर्स बदल गया तो डिस्टेंस एडजस्ट करके r डैश स्क्वायर में फोर्स कितना लेके आऊंगा, 10. लेफ्ट हैंड साइड इक्वल राइट हैंड साइड इक्वल. और ये होगा 1/4πε0 इनटू के, के इज डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, q1 अपॉन r डैश का स्क्वायर. q1 गया, q2 गया, ये गया. सो कैन आई से के r डैश स्क्वायर इज इक्वल टू 0.2 इनटू 0.2, r डैश स्क्वायर इज इक्वल टू 0.2 इनटू 0.2 अपॉन 5, और उसका स्क्वायर रूट. तो मैं जस्ट देखता हूँ, ये स्क्वायर रूट निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है. ये आ जाएगा 0.089, r डैश आ जाएगा 0.089, विच इज 0.89 इनटू 10^-1, या फिर 8.9 इनटू 10^-2 मीटर. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी. इसके साथ सारे MCQs के सॉल्यूशन मैंने अब बता दिए हैं. नेक्स्ट लेक्चर में मेक अ गुड अटेम्प्ट. थैंक यू वेरी मच.